डिस्कशन का टॉपिक है वो है पल्मोनरी वॉल्यूम्स और कैपेसिटीज़। ठीक है, अब लंग्स का डेफिनेटली लंग्स की कुछ वॉल्यूम्स हैं, कुछ कैपेसिटीज़ हैं जिसकी बेस पे लंग सारा फंक्शन कर रहा होता है। तो आज हमने यही चीज़ें देखनी है। ठीक है, अब पहले हम पल्मोनरी वॉल्यूम देखेंगे, उसके बाद फिर हम पल्मोनरी कैपेसिटीज़ कुछ देखेंगे और हम देखेंगे कि उनकी इंपॉर्टेंस क्या है। सबसे पहले हम ले लेते हैं टाइडल वॉल्यूम। टाइडल वॉल्यूम क्या है? आप नॉर्मली एक चेयर पे बैठे हुए हैं, ठीक है, आप जितनी हवा एक बार में एक सांस लेने में अंदर लेके जा रहे हैं या एक सांस लेने में बाहर निकाल रहे हैं, उसे हम क्या कहते हैं? टाइडल वॉल्यूम कहते हैं। ठीक है, वॉल्यूम ऑफ एयर इंस्पायर्ड और एक्सपायर्ड विद ईच नॉर्मल ब्रेथ, तो उसे हम टाइडल वॉल्यूम कहते हैं। और इसका जो एडल्ट मेल होती है ना, उसके मेल होते हैं ना, उनके अंदर 500 ml टाइडल वॉल्यूम होता है। ठीक है, उसके बाद होता है इंस्पायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम। इंस्पायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम का मतलब क्या है? कि वो वाला वॉल्यूम जो रिजर्व में रखा हुआ है इंस्पायरेशन के लिए। ठीक है, ये टाइडल वॉल्यूम से अलग होगा। एक्स्ट्रा वॉल्यूम ऑफ एयर विच कैन बी इंस्पायर्ड अबाउट टाइडल वॉल्यूम, मतलब ये है कि टाइडल वॉल्यूम के बाद कितनी लंग्स के अंदर कितनी लंग के अंदर रिजर्व वॉल्यूम है जिसे हम इंस्पायर कर सकते हैं। ठीक है, इसमें जो होती है ना इंस्पायरेशन फोर्सफुली करनी होती है, और ये तकरीबन कितनी है? 3000 ml के करीब है। ठीक है, उसके बाद एक्सपायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम है, सिमिलर है। मैक्सिमम एक्स्ट्रा वॉल्यूम ऑफ एयर दैट कैन बी एक्सपायर्ड बाय फोर्सफुल एक्सपायरेशन। ठीक है, फोर्सफुल एक्सपायरेशन करनी है आफ्टर नॉर्मल टाइडल वॉल्यूम। टाइडल वॉल्यूम के बाद जो रिजर्व है ना, वो टाइडल वॉल्यूम के बाद आएगा। ठीक है, और ये जो है ना एक्सपायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम, ये 1100 ml है। उसके बाद रेजिडुअल वॉल्यूम है। रेजिडुअल वॉल्यूम क्या बता रहा है? कि वॉल्यूम ऑफ एयर रिमेनिंग इन लंग्स आफ्टर फोर्सफुल एक्सपायरेशन। अब आपने फोर्सफुल एक्सपायरेशन कर ली, मतलब एक्सपायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम के बाद भी जो वॉल्यूम रह जाता है लंग्स के अंदर, उसे कहते हैं रेजिडुअल वॉल्यूम। और रेजिडुअल वॉल्यूम जो है ना, वो कितना है? वो तकरीबन 1200 ml है। मतलब ये है कि ये 1200 ml ही वो वाला वॉल्यूम है जो कभी लंग्स से निकलता ही नहीं है, ये इतना रहता है लंग्स के अंदर। ठीक है, उसके बाद पल्मोनरी कैपेसिटीज़ हैं, ये हमारे वॉल्यूम से कुछ अब कैपेसिटीज़ हैं। कैपेसिटीज़ क्या है? सबसे पहले इंस्पायरेटरी कैपेसिटी है। ठीक है, इंस्पायरेटरी कैपेसिटी मतलब लंग की इंस्पायर करने की कैपेसिटी। तो इसमें क्या क्या ऐड हो सकता है जब कैपेसिटी की बात आ रही है? तो एक तो पहले टाइडल वॉल्यूम ऐड हो जाएगा, उसके साथ इंस्पायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम ऐड हो जाएगा, क्योंकि इंस्पायरेटरी कैपेसिटी की बात करें ना, तो फिर इन्हें ऐड ऑन कर लेंगे तो ये 3500 ml इंस्पायरेटरी कैपेसिटी हो जाएगी। उसके बाद है फंक्शनल रेजिडुअल कैपेसिटी। रेजिडुअल कैपेसिटी, ठीक है, जो रेजिडू है इसमें क्या है? फंक्शनल रेजिडुअल कैपेसिटी में हमने क्या करना है? एक्सपायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम और साथ में रेजिडुअल वॉल्यूम। रेजिडुअल वॉल्यूम क्या था? वो वाला वॉल्यूम जो कभी भी लंग से नहीं निकलता है, जो लंग के अंदर रिटेन रहता है। और साथ में इसमें एक्सपायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम जब हम ऐड करेंगे तो वो क्या बन जाएगा? फंक्शनल रेजिडुअल कैपेसिटी बन जाएगी। ठीक है, अच्छा जी, उसके बाद क्या आता है? उसके बाद आता है वाइटल कैपेसिटी। वाइटल कैपेसिटी में क्या है? इंस्पायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम लेना है हमने, टाइडल वॉल्यूम लेना है और एक्सपायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम लेना है। ठीक है, ये तीनों चीज़ें हम जब लेंगे तो वाइटल कैपेसिटी हमारे पास आ जाएगी, जो कि 4600 ml वाइटल कैपेसिटी है हमारे लंग्स की। उसके बाद है टोटल लंग कैपेसिटी, TLC जिसे हम कहते हैं, मैक्सिमम वॉल्यूम टू विच लंग्स कैन बी एक्सपेंडेड विद ग्रेटेस्ट पॉसिबल एफर्ट। ठीक है, लंग कैपेसिटी कि टोटल लंग के अंदर एक बार कितनी एयर आ सकती है। तो TLC में हम वाइटल कैपेसिटी लेते हैं। वाइटल कैपेसिटी में क्या क्या था? इंस्पायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम प्लस टाइडल वॉल्यूम प्लस एक्सपायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम और साथ में रेजिडुअल वॉल्यूम अगर हम साथ मिला लें, ठीक है, तो फिर हम टोटल लंग कैपेसिटी उसे कह देते हैं। ठीक है, तो फिर वो टोटल कितना बन जाएगा? 4600 प्लस 1200 इज इक्वल टू 5800 ml। ठीक है, अब जो पल्मोनरी वॉल्यूम एंड कैपेसिटीज़ है ना, ये तकरीबन 20 to 25% जो होती हैं ना, वुमेन में लेस होती हैं। ठीक है, और एथलीट्स के अंदर ये ज़्यादा हो जाती हैं। अब अगर हम ग्राफ देखें थोड़ा सा, अब अगर आप गौर करें तो इस साइड पे हमने क्या लिया है? वर्टिकल साइड पे हमने लंग वॉल्यूम लिया हुआ है और हॉरिजॉन्टल साइड पे हमने टाइम ड्यूरेशन लिया हुआ है। ठीक है, अभी ये नॉर्मल है। नॉर्मल में क्या है? जब हम बिल्कुल आराम से सुकून से बैठे हैं और आराम से ब्रीदिंग कर रहे हैं, उस वक्त ये जो है ना, ये क्या आ रहा होता है? ये जो वेव्स हमें मिल रही हैं, ये क्या है? टाइडल वॉल्यूम है। ठीक है, टाइडल वॉल्यूम कितना है? 500 ml। अब टाइडल वॉल्यूम के बाद ये देखें, ये क्या है? ये इंस्पायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम। ठीक है, इंस्पायरेशन मैंने फोर्सफुल इंस्पायरेशन की है, तो इसे मैं क्या कह दूंगा? इंस्पायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम।
फिर मैं नॉर्मल ब्रीदिंग करने लग गया हूँ। उसके बाद फिर मैंने फोर्सफुल एक्सपायरेशन की, तो ये जो नीचे की तरफ गया हूँ तो ये क्या है, एक्सपायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम, और ये कितना था एक्सपायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम, ये था 1100 ml, ठीक है। जबकि ये कितना था जो इंस्पायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम है वो था 3000 ml, ठीक। अच्छा जी, उसके बाद अगर मैं टाइडल वॉल्यूम और इंस्पायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम को ऐड कर दूं तो फिर मेरे पास इंस्पायरेटरी कैपेसिटी आ जाती है, ठीक है। और अगर मैं क्या करूं, टाइडल वॉल्यूम, इंस्पायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम और एक्सपायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम, इन तीनों चीज़ों को ऐड कर दूं तो फिर मेरे पास आ जाती है वाइटल कैपेसिटी आ जाती है, ठीक है। अच्छा जी, उसके बाद क्या है, उसके बाद मैं ऐसा करता हूँ कि मैं एक्सपायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम और साथ में रेजिडुअल वॉल्यूम को अगर ऐड करता हूँ तो फिर मेरे पास फंक्शनल रेजिडुअल कैपेसिटी आ जाती है, जिसे हम क्या कहते हैं, FRC कहते हैं, ठीक है। और साथ में अब अगर मैं ऐसा करूँ कि रेजिडुअल वॉल्यूम और साथ में वाइटल कैपेसिटी और रेजिडुअल वॉल्यूम को ऐड ऑन कर दूँ तो फिर उसे टोटल लंग कैपेसिटी कहते हैं, कि लंग के अंदर टोटल कितनी ईयर आ सकती है, ठीक है, अपने अंदर समा सकता है। तो ये थोड़ी सी चीज़ें थी। अच्छा जी, मिनट रिस्पायरेटरी वॉल्यूम क्या है, टोटल वॉल्यूम ऑफ न्यू एयर मूव्ड इन द रिस्पायरेटरी पैसेज पर मिनट, जो नई एयर रिस्पायरेटरी पैसेजेस में 1 मिनट में आई है उसे हम मिनट रिस्पायरेटरी वॉल्यूम कहते हैं। और ये किस तरह से निकालते हैं, टाइडल वॉल्यूम एक ब्रेथ के दौरान होता है, और रिस्पायरेटरी रेट नॉर्मली हम 12 ब्रेथ्स पर मिनट ले रहे होते हैं, तो ये तकरीबन मिनट जो रिस्पायरेटरी वॉल्यूम है ना, मिनट रिस्पायरेटरी वॉल्यूम, ठीक है, ये इसे मिनट वेंटिलेशन भी कहते हैं, ठीक है। तो वो जो है ना वो 6 लीटर पर मिनट है। ए पर्सन कैन लिव एट, अब जो एक पर्सन के लिए जो ज़रूरी है ना सर्वाइव करने के लिए, वो 1.5 लीटर पर मिनट, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, मिनट रिस्पायरेटरी वॉल्यूम, ठीक है। और रिस्पायरेटरी ब्रेथ आप 2 से 4 अगर ब्रेथ्स लेगा तो सर्वाइव कर लेता है, ठीक है। अच्छा जी, डेड स्पेस क्या होती है, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है इसके पीछे। वॉल्यूम ऑफ एयर विच नेवर रीचेज द गैस एक्सचेंज एरिया इज कॉल्ड डेड स्पेस। मतलब ये है कि हमने इंस्पायर तो कर ली हवा, लेकिन ये वो वाली एयर है जो कभी भी, जो हमारे पास फंक्शनल वो थे ना ब्रोंक्यूल्स, टर्मिनल ब्रोंक्यूल्स जिन्हें हम कह रहे थे, ठीक है, रिस्पायरेटरी ब्रोंक्यूल से बियॉन्ड जो है ये वहाँ तक पहुँचती ही नहीं है। तो जब वहाँ तक पहुँचती नहीं है तो एक्सचेंज होता ही नहीं है, जब एक्सचेंज नहीं होता तो फिर उसे हम डेड स्पेस वॉल्यूम कह देते हैं, ठीक है। दिस एयर फिल्स रिस्पायरेटरी पैसेज वेज वियर गैस एक्सचेंज कैन नॉट अकर, राइट। इसमें क्या क्या हो सकती है, नोज़ हो सकती है, फेरिंग्स हो सकता है और ट्रेकिया हो सकता है। अब ये इन एरियाज़ में एक्सचेंज नहीं हो रही थी अप टिल टर्मिनल ब्रोंक्यूल तक जो है ना वो क्या नहीं हो रही, एक्सचेंज नहीं हो रहा होता, ठीक है। अब जब एक्सपायरेशन होगी तो फिर क्या होगी, जब एक्सपायरेशन करेंगे, इंस्पायर किया तो फिर वो डेड एयर जो है ना, वो डेड स्पेस जो है वो पहले एक्यूपाई होगी, उसके बाद फिर वो एल्वेलर तक पहुंचेगी वेंटिलेशन ना। और एक्सपायरेशन में क्या होगा, एयर फ्रॉम डेड स्पेस इज एक्सपायर्ड फर्स्ट, ठीक है। एक्सपायरेशन जब होती है तो पहले डेड स्पेस वाली एयर निकलती है, ठीक है। अच्छा जी, उसके बाद नॉर्मल डेड स्पेस का जो वॉल्यूम होता है वो कितना है, 150 ml होता है। डेड स्पेस दो टाइप की है, एक एनेटमिकल है, नाम से ही समझ आ रहा है, एक फिजियोलॉजिकल है। नाम एनेटमिकल का क्या मतलब है, एनेटमिकल स्ट्रक्चर्स रिलेटेड, और फिजियोलॉजिकल क्या मतलब है कि मतलब फिजियोलॉजी उसकी जो उसकी वर्किंग है, जो उसका काम करने का तरीका है, उसमें कोई इशू है, ठीक है। अच्छा, वॉल्यूम फॉर और द स्पेस ऑफ रिस्पायरेटरी सिस्टम अदर देन, ये क्या है, वॉल्यूम ऑफ ऑल द स्पेस ऑफ रिस्पायरेटरी सिस्टम अदर देन एल्वियोलाई एंड अदर गैस एक्सचेंज एरियाज। अभी ये जो है ना ये हमारे पास क्या है, ये रिस्पायरेटरी यूनिट्स हैं, ठीक है। ये रिस्पायरेटरी यूनिट में सारी चीज़ें आ जाती हैं। तो रिस्पायरेटरी यूनिट को छोड़ के बाकी जितना भी पैसेज वे है उसमें जो एयर या वॉल्यूम ऑफ एयर रुक जाता है ना, उसे हम क्या कह देते हैं, एनेटमिकल डेड स्पेस। ये बात जहन में रखो कि एनेटमिकल डेड स्पेस में हम जो रिस्पायरेटरी यूनिट है उसे इंक्लूड नहीं कर रहे, ठीक है। इसे ज़रा कान खोल के सुनो, रिस्पायरेटरी यूनिट की जो एयर है उसे हम काउंट नहीं कर रहे। उसके बाद होती है फिजियोलॉजिकल डेड स्पेस। अब जो होती है ना कुछ एल्वोलाई जो होती है ना नॉन फंक्शनल होती हैं, या फिर क्या होती हैं पार्शली फंक्शनल होती हैं। तो इस वजह से क्या होती है,
जो ब्लड फ्लो होता है ना उन एल्वोलाई से वो बहुत पुअर होता है, ठीक है। तो ये एल्वोलाई जो होती है ना इन्हें डेड स्पेस कंसीडर किया जाता है, क्योंकि यहाँ पे एक्सचेंज नहीं हो रहा, और इसे क्या कहते हैं, फिजियोलॉजिकल डेड स्पेस, ठीक है। अच्छा जी, उसके बाद क्या है, रेट ऑफ एल्वुलर वेंटिलेशन अगर मैंने निकालनी है तो क्या करूँगा, टोटल वॉल्यूम ऑफ न्यू एयर एंटरिंग द एल्वुलाई एंड नियर बाय गैस एक्सचेंज एरियाज पर मिनट, ठीक है। क्या कहा है, टोटल वॉल्यूम ऑफ न्यू एयर एंटरिंग द एल्वुलाई एंड नियर बाय गैस एक्सचेंज एरियाज पर मिनट, तो इसे हम कह देते हैं रेट ऑफ एल्वुलर वेंटिलेशन, ओके। तो एल्वुलर वेंटिलेशन निकालने के लिए मैं रेस्पिरेटरी रेट मल्टीप्लाई बाय अमाउंट ऑफ न्यू एयर एंटरिंग, ठीक है। अब ये है एल्वुलर वेंटिलेशन, ये बात जहन में रखो, ठीक है। जब एल्वुलर वेंटिलेशन का बात आ गई ना तो फिर हमने इसमें से जो डेड स्पेस है ना, डेड वॉल्यूम है, डेड स्पेस वॉल्यूम है, उसे हमने हर हाल में निकालना है। तो मैं क्या करूँगा, रेस्पिरेटरी रेट इसमें से टाइडल वॉल्यूम माइनस डेड स्पेस वॉल्यूम उसे माइनस करूँगा, फिर निकालूंगा, ठीक है। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, टाइडल वॉल्यूम वी टी है, वी टी फिजियोलॉजिकल डेड स्पेस है, और वी टी जो है तो वो इतना होता है, और डेड स्पेस 150 होता है। तो इस हिसाब से जो क्या हो गई एल्वुलर जो वेंटिलेशन है ना, एल्वुलर वेंटिलेशन वो कितनी है 4200 ml पर मिनट, ठीक है। अब सिंपैथेटिक सिस्टम जो होता है ना, सिंपैथेटिक सिस्टम में एपिनेफ्रिन और नॉर एपिनेफ्रिन रिलीज़ होती हैं, ये ब्रोंको डायलेशन करवाती हैं। मतलब जब फाइट एंड फ्लाइट का रिस्पांस आता है उस वक्त ब्रोंको डायलेशन हो जाती है, सो दैट हम तेज़ी से सांस ले सकें, ठीक है, और बॉडी की डिमांड पूरी हो सके। जबकि पैरासिम्पैथेटिक सिस्टम उसके पास जो है ना न्यूरोट्रांसमीटर वो एसिटाइलकोलिन, और ये क्या करवाते हैं, ब्रोंको कंस्ट्रिक्शन रेस्ट एंड डाइजेस्ट की कंडीशन में, ठीक है, रेस्ट एंड डाइजेस्ट की कंडीशन में। अच्छा, एट्रोपिन जो होती है ना, ये एसिटाइलकोलिन एंटागोनिस्ट है। जब इसका एंटागोनिस्ट है तो इसने उलट करवाना है तो ब्रोंको डायलेशन करवा देगी, ठीक है। लोकल सिक्रेटरी फैक्टर्स भी होते हैं, कुछ हिस्टामिन और सीरोटोनिन होते हैं, ये मास्ट सेल से निकलते हैं। जब ये निकलते हैं तो ये ब्रोंको कंस्ट्रिक्शन करवाते हैं और ब्रोंकोस्पाज्म भी करवा देते हैं, ठीक है। उसके बाद कफ रिफ्लेक्स है। कफ रिफ्लेक्स में क्या होता है, जब फॉरेन मैटर यानी अदर कोई भी काज हो जो इरिटेशन करती हो, वो क्या करवाती है, कफ रिफ्लेक्स को इनिशिएट करवा देती है, ठीक है। एक तो लेरिंग्स और कैरिना, कैरिना वो वाला पॉइंट है जहाँ पे ट्रेकिया डिवाइड हो रहा होता है, ये वाला पॉइंट उसे कैरिना कहते हैं, ठीक है। ये मोस्ट सेंसिटिव एरियाज़ हैं। जबकि टर्मिनल ब्रोंक्यूल्स एंड एल्वोलाई जो होते हैं ना, ये कुरेसिव केमिकल स्टिमुलाई जिस तरह से SO2 गैस हो गई या क्लोरीन गैस हो गई, इनके लिए ये बहुत ज़्यादा सेंसिटिव होती हैं, ठीक है। अब एफरेंट नर्व जो होती है रिस्पिरेटरी पैसेज की, वो क्या है, वेगस नर्व होती है, एफरेंट, ठीक है। एफरेंट का मतलब ये है कि जो पैगाम को लेके जाएगी, तो वो वेगस नर्व है, वेगस नर्व मेडुला ऑब्लोंगेटा में जाके रिलाय करेगी, वहाँ पे एफरेंट फाइबर्स आएंगे मेडुला के, ठीक है। और इन एफरेंट फाइबर्स ने कुछ स्टेप्स करवाने, क्या करवाने हैं, सबसे पहले 2.5 लीटर एयर ना हम रैपिडली इंस्पायर करते हैं। जब खांसी आने लगती है, कफ आने लगती है, तो हम तेज़ी से इंस्पायर करते हैं, 2.5 लीटर तक एयर इंस्पायर कर लेते हैं। उसके बाद क्या होता है, एपिग्लॉटिस क्लोज होता है, वोकल कॉर्ड्स शट टाइट हो जाते हैं, ठीक है। एब्डोमिनल मसल्स जो है ना वो कॉन्ट्रैक्ट करेंगे सो दैट डायफ्राम को पुश करें वो, ठीक है। उसके बाद एक्सपायरेटरी मसल्स जिस तरह से इंटरनल इंटरकोस्टल मसल्स जो है ना वो भी फोर्सफुली कॉन्ट्रैक्ट करेंगे, ठीक है। अब प्रेशर इन लंग्स जो होगा ना वो तकरीबन 100 mmHg तक बिल्ट हो जाएगा। फिर क्या होगा, वोकल कॉर्ड सडनली ओपन अलॉन्ग विद एपिग्लॉटिस, अचानक से खुलेंगे, तो इससे क्या होगा, एयर एक्सप्लोड आउटवर्ड एट स्पीड ऑफ 75 to 100 माइल्स पर आवर की रफ्तार से जो क्या है एयर है वो एक्सप्लोड आउट होगी, ठीक है। स्ट्रॉन्ग कंप्रेशन ऑफ लंग कोलैप्सिस द ब्रोंकियाई एंड ट्रेकिया काजिंग नॉन कार्टिलेजिनस पार्ट टू इन्वेजिनेट इनवर्ड। अब क्या होता है कि जब लंग्स की, अब इतने सारे मसल्स, एब्डोमिनल मसल्स, ठीक है, इंटरकोस्टल मसल्स, वो जब लंग को कंप्रेस करते हैं, ठीक है, तो उसमें ब्रोंकियाई और ट्रेकिया भी कंप्रेस करती हैं। अब जो ट्रेकिया होती है ना उसके पीछे सी शेप कार्टिलेज होती है ना, लेकिन वो पिछली साइड पे डेफिशिएंट होती है, ठीक है। तो जब वो कंट्रैक्ट करेगा तो वो एक टाइप के इस तरह से लगेगा कि ब्रोंकियल एंड ट्रेकियल स्लिट्स बन गई हैं, ठीक है, उन कार्टिलेज के रिंग की वजह से, ठीक है। अब जो रैपिडली मूविंग एयर होती है वो फॉरेन मैटर को अपने साथ लेके आती है ट्रेकिया या ब्रोंकाई से, ठीक है। स्नीज रिफ्लेक्स भी इसी तरह से होता है, बस ये है कि ये नेज़ल पैसेज वे पे अप्लाई होता है, ठीक है।
जबकि वो लोअर रिस्पिरेटरी पैसेज वे पे था। नेज़ल पैसेज वेज की इरिटेशन अगर होती है तो क्रेनियल नर्व 5 जो है, ट्राइजेमिनल नर्व जो है ना, ये एफरेंट होती है, ठीक है, ये मेडुला के पास जाती है, एफरेंट फाइबर लेके आती है, वो सेम इवेंट्स करवाते हैं। बस एक होता है कि यहाँ पे जो यूवुला है ना वो डिप्रेस्ड हो जाता है। जब यूवुला डिप्रेस होता है तो माउथ के थ्रू जो वेंटिलेशन है ना वो रुक जाती है। वो फिर जितनी भी फोर्सफुल एक्सपायरेशन होती है वो नाक के थ्रू निकलती है, ठीक है। लार्ज अमाउंट ऑफ एयर रैपिडली पासेस थ्रू नोज क्लियरिंग द नेजल पैसेज वेज, ठीक है, इससे नेजल पैसेज वे क्लियर हो जाता है, ठीक है। अच्छा जी, आखिरी टॉपिक जो है वोकलाइजेशन है। वोकलाइजेशन क्या मतलब? वोकलाइजेशन है बोलना, ठीक है। स्पेसिफिक्स अभी ये नहीं है कि ये सिर्फ और सिर्फ रिस्पायरेटरी आर्टिकुलेशन और रेजोनेंस से प्रोड्यूस हो रहा है, नहीं, ये स्पेसिफिक स्पीच नर्व कंट्रोल सेंटर्स होते हैं सेरेब्रल कॉर्टेक्स में, वो रिस्पायरेटरी सेंटर ऑफ ब्रेन वो, और आर्टिकुलेशन एंड रेजोनेंस स्ट्रक्चर ऑफ माउथ एंड नेजल कैविटी, ये तीन चीज़ों का जब कम्बिनेशन होता है ना उसके बाद जाके वोकलाइजेशन होती है, ठीक है। स्पीच जो है ना उसके दो पार्ट्स होते हैं, एक फोनेशन होती है, एक आर्टिकुलेशन होती है। फोनेशन क्या है? लेरिंग्स वॉइस बॉक्स जिसे हम कहते हैं, और जो आर्टिकुलेशन है ना ये स्ट्रक्चर्स ऑफ माउथ, जब माउथ के मुख्तलिफ मसल्स कॉन्ट्रैक्ट करते हैं तो फिर ये आर्टिकुलेशंस होती है। फोनेशन क्या है? वॉइस बॉक्स एक्ट्स एज अ वाइब्रेटर, वोकल कॉर्ड्स को वो वाइब्रेट करेगा। अब ये देखो, ये क्या है? वोकल लिगामेंट है, ठीक है, ये पूरा वोकल कॉर्ड है सारे, ठीक है। तो ये अभी रिस्पायरेशन हो रही है तो ये वाइड ओपन है, ठीक है। लेकिन जब फोनेशन होनी होती है तो ये क्या आ जाता है? ये करीब आ जाता है और स्लिट शेप फॉर्म बना लेता है। तो यहाँ से प्रेशर से जो है ना एयर निकलती है, जिसकी वजह से क्या होता है? वोकल लिगामेंट्स जो हैं वो वाइब्रेट करते हैं, ठीक है। और वोकल लिगामेंट्स की लूजनिंग और टाइटनिंग की बेस पे साउंड जो है वो चेंज होती है, हाई पिच या लो पिच हो जाती है, ठीक है। आर्टिकुलेशन और रेजोनेंस किस वजह से होती है? आर्टिकुलेटिंग ऑर्गन्स जो हैं वो लिप्स हैं, टंग है और सॉफ्ट पैलेट है, ठीक है, इनके मसल सारे वो एक्ट कर रहे होते हैं तो आर्टिकुलेशन हो रही होती है। उसके बाद जो रेजोनेटर्स हैं ना उसमें माउथ आता है, नोज़ आती है, नेज़ल साइनसेस इसमें मेन है और फेरिंग्स है, ठीक है। तो ये थोड़ा सा कुछ ओवरव्यू था आज के लेक्चर का। उम्मीद करता हूँ आपको चीज़ें क्लियर हो गई होगी। टेक केयर, बाय बाय, अल्लाह हाफिज़।